मैं चाहूंगी कि हमारे 1 2 3 4 5 हाँ 5 पांडव बैठे हैं, तो मारो बिल्कुल निवेदन रहेला पांचों अंकल जी सु एक बार माता जी के दरबार में हाजिरी लगानी है। और हाँ एक बार निवेदन करूंगी, माता जी की हाजिरी लगानी है और मेरी काकी सास से निवेदन करूंगी आपने भी हाजिरी लागनी चाहिए। और बिल्कुल उठा लीजिए दोनों हाथ और मेरे साथ गाएं क्या। अरे माता जी री मिंदर माही, माता जी री मिंदर माही, बांध्यो री ही डोलो, बांध्यो री चकडोलो, लख तो आवेरी लख जावी हो मां। बहुत सुंदर साउंड, गोपाल साउंड और हमारे जल्दी से साउंड। क्या बात है, भाई जी दोनों हाथ। हमारी बड़ी सुंदर सी भाभी सा यहाँ बैठी हैं, मैं चाहूंगी उनकी भी हाजिरी दरबार में लगे, एक छोटी सी हाजिरी। क्या बात है, इनके लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए, बहुत सुंदर नृत्य करेंगे। और हमारे काकी सा आपने भी नाचना है और कहा
झुकावे चरणा शीश झुकावे शहरेणी आयुरी लज्जा राख जो हुआ भगत मैया जी थारे चरणा शीश नवावे चरणा शीश नवावे शहरेणी आयुरी लज्जा राखो देखो मारो निवेदन रेवेला स्वामी विवेकानंद बनने बिल्कुल नहीं बैठो माता जी के जागरण में बिल्कुल हाथ रे मीठी मीठी तालियां बजाओनी क्योंकि कहते हैं कि माता जी के जागरण में आकर माता जी की भक्ति में आकर जो तालियां नहीं बजाते हैं उन्हें माता जी अगले जन्म में घर घर तालियां बजाने भेजती है। हाँ सभी समझदार हो मारो निवेदन रेवेला सवारे